तो हेलो दोस्तों, मैं वासिफ रजार, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ देख पा रहे हैं TVS इंटोर है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम आ चुका है। ये जो हमारा गाड़ी है साउंड प्रॉब्लम कर रहा है। ये गाड़ी जो है हमारे को साउंड प्रॉब्लम आ चुका है इसके अंदर। तो दोस्तों क्या क्या दिक्कत है इसके अंदर वो सारा कुछ बताएंगे। तो इस तरह का इशू जो स्कूटी में आते रहता है और कहाँ से आता है वो सारा कुछ लाइव बताएंगे। तो जब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, अचानक से ब्रेक मारते हैं या गाड़ी स्लो करते हैं तो किट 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 का साउंड करता है। तो यहाँ पर सारा कुछ लाइव बताएंगे। तो यहाँ पर जो है चाबी को ऑन करेंगे और यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। तो गाड़ी स्टार्ट करने देंगे, यहाँ पर साउंड आपको सुनाएंगे हम किस तरह का साउंड करता है। समझ में आ रहा होगा। इस तरह का साउंड कर रहा है दोस्तों, कट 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 कट। जैसे ही ब्रेक मारता है या स्लो करता है गाड़ी को तो कट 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 साउंड करने लगता है। तो ये कस्टमर काफ़ी परेशान है। तो यहाँ पर जो है चाबी को ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों इस तरह से गाड़ी को ऑफ कर दिए। तो जो भी दिक्कत है हमारा यहाँ क्लच साइड में, यहाँ पर जो है इसका गियर रोलर में इशू हो गया है। गियर रोलर जो है डैमेज हो गया है, वही जो है साउंड करता है। रनिंग में वो पकड़ लेता है, जब स्लो छोड़ते हैं तो लूज चलता है, वही किटकिट किटकिट का साउंड करता है। तो इससे हमारे को पिकअप का भी इशू आ जाता है। तो दोस्तों ये साउंड प्रॉब्लम कर रहा है। तो इस जो ढक्कन को ये क्लच वाला तो जो है ओपन कर लेते हैं। इसको ओपन करेंगे, सारा कुछ लाइव बताएंगे कि आपको समझ में आना चाहिए। तो इस पैनल को ओपन कर लेते हैं। पैनल को जो है ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए बता दें, यहाँ फिल्टर जो है हमारा टाइट रहता है 2 8 नंबर बोल्ट से। तो इस फिल्टर को पहले ओपन करना है और ऊपर की ओर वो चला जाता है। फिर यहाँ पर जो भी बोल्ट है सारा 8 नंबर खोल के ओपन करके इस पैनल को बाहर ले लेते हैं। आगे का आपको बता दें, पर जो है टोटल 8 बोल्ट को ओपन करना पड़ता है, जो कि सारा हम कुछ कर चुके हैं। तो 6 इसमें रहता है और 2 हमारा फिल्टर में रहता है। तो इस तरह से पैनल को बाहर ले लेंगे यहाँ पर और सारा कुछ लाइव बताएंगे। ये पैनल जो है हमारा ढक्कन निकल चुका है, यहाँ पर देख पा रहे हैं। पैनल को हम निकाल चुके हैं और यहाँ पर दिखाएंगे आपको। ये बेल्ट जो है हमारा पूरा तरह से लूज नहीं है, फिर भी सही है। तो यहाँ पर क्या आवाज़ करता है वो हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर खुले में हम स्टार्ट करेंगे और सारा कुछ लाइव बताएंगे। तो यहाँ पर जो है गाड़ी को एक बार स्टार्ट करेंगे और चाबी को इस तरह से ऑन कर लेंगे, गाड़ी को स्टार्ट मारेंगे। तो गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में देख पा रहे हैं, यहाँ पर साउंड सुनाएंगे। पूरा बेल्ट जो है हमारा लूज चल रहा है। साउंड किस तरह से कर रहा है यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप। यहाँ पर इसी तरह से गाड़ी जब स्लो होता है तो साउंड करता है। तो यहाँ पर बता दें एक बार एक्सलेट करेंगे हल्का सा, सुनने में आ रहा होगा, देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर जो है आपको बेल्ट में देखना है, ये बेल्ट में जो कितना इशू हो रहा है, ये अंदर बाहर हो रहा है, क्यों हो रहा है वही बताएंगे। यहाँ पर एक बार और एक्सलेट करेंगे और आपको प्रॉपर तरह से बताएंगे। यहाँ पर बेल्ट देख पा रहे हैं, बेल्ट जो है पूरा तरह से बदली कर रहा है। तो ये साउंड कहाँ पर हो रहा है दोस्तों वो चीज़ भी इसमें बताएंगे। तो थोड़ा सा शांत हो जाए गाड़ी। यहाँ पर बता दो जिस जगह पे जो है दिख पा रहा होगा, यहाँ पर पूरा तरह से निशान हो गया। तो यहीं पर बेल्ट जो है हमारा लूज चलने के कारण यहाँ पर टकराता है। तो एक बार और बता दें प्रॉपर तरह से, क्योंकि प्रॉब्लम को समझ में आना चाहिए। मैं कभी किसी भाई में कुछ भी बदल डालती। तो यहाँ पर दिखा दें, यहाँ पर स्ट्रेट करेंगे यहाँ पर और यहाँ पर जो बेल्ट हमारा दिख पा रहा होगा पूरा तरह से टकराता है, देख पा रहे हैं। इस तरह साउंड कर रहा है। तो पूरा तरह से बेल्ट जो हमारा लूज चल रहा है। तो क्या कारण है वो आगे वीडियो में हम बताएंगे। तो सबसे पहले जो गाड़ी को यहाँ पर ऑफ कर देते हैं। गाड़ी ऑफ हो चुका है और यहाँ पर बेल्ट दिखा दें, यहाँ पर लूज भी नहीं चलता है। तो हमारा जो है गियर ये रोलर में जो इशू है तो इसको हम प्रॉपर तरह से ओपन करेंगे। तो यहाँ पर जो है ओपन कर लेंगे। तो इस जब गियर रोलर को चेंज करें तो उस टाइम पीछे का पुल्ली जो है यहाँ पर इसको भी चेक करना है आपको। तो यहाँ सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे और अगर कंडीशन ख़राब रहेगा तो इसको भी ओपन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चेक करने के लिए सेम प्रोसेस है। यहाँ पर इस तरह से हम दबाएंगे इसको। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा तरह से ये टेंशन बनाया हुआ है, क्योंकि ये तरह से स्प्रिंग रहता है, जिसका पकड़ मजबूत है, ये प्रॉपर तरह से हमारा काम कर रहा है। तो दिक्कत कहाँ पर है, यहाँ पर जो है गियर रोलर हमारा प्रॉपर तरह से काम नहीं कर रहा है और ये जो लूज चलने के कारण रोलर कट जाता है दोस्तों। तो बेल्ट हमारा लूज चलता है, लूज चलने के कारण जो है बेल्ट पूरा ऊपर नीचे होता है, यहाँ पर टकराता है, पूरा तरह से साउंड करता है। तो इस तरह से जो पिकअप के भी इशू हो जाता है। तो यहाँ पर जो है 22 नंबर नट है, नंबर नट को जो है ओपन करेंगे। तो ओपन करने के लिए दोस्तों बहुत सारे लोग के पास पुल्लर नहीं रहता है, हमारे पास सारा कुछ अवेलेबल है। पर हम जो हमारा आफ्टर मार्केट मैकेनिक लोग जो है उन लोग के लिए हम नॉर्मल वीडियो देते रहते हैं। तो उस लोग को सटीक जुगाड़ जो है सही तरीका का हम बताते हैं। तो यहाँ पर इसको हम कैसे ओपन करेंगे, तो जुगाड़ लगाना पड़ता है। तो यहाँ पर जो है इस तरह का भाल्व लेना है हमारा स्प्लेंडर का या कोई सा गाड़ी का।
तो इस भाल्व को जो है इस तरह से अटैच कर देना है। यहाँ पर होल होता है दोस्तों, और गलती से आप जो है पंखड़ी के ऊपर नहीं लगाना है, क्योंकि पटाख से टूट जाता है, ये कमज़ोर होता है, टूट जाता है फटाफट। तो इस जगह पे अटैच करना है और इस तरह से 6-7 का पाना लेना है। यहाँ पर हम दिखा दें प्रॉपर तरह से, और इस पाना को जो है इस तरह से लगा देना है। यहाँ पर सारा कुछ हम लाइव आपको बता रहे हैं, यहाँ पर इस तरह से लगा देना है। यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से, तो लग चुका है यहाँ पर। और इसको हम ओपन करेंगे तो ये साइड हम पीछे की ओर आ जाएंगे और सारा कुछ आपको लाइव बताएंगे। क्योंकि दोस्तों थोड़ा सा मैं अकेला हूँ, तो यहाँ पर इस तरह से अटैच कर चुके हैं। और ये हमारा 22 नंबर गोटी है, इसको हम यहाँ पर इस तरह से लगाएंगे, ओपन करेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से हम अटैच किए हैं पाना को यहाँ पर, और इस भाल्व को लगाया यहाँ, भाल्व लगा के ये पाना को अटैच किए। यहाँ पर ओपन करना है इस तरह से। यहाँ पर देख पा रहे हैं आसानी के साथ ये ओपन हो चुका है। तो इस तरह का जुगाड़ हम बताते रहते हैं आप लोगों को दोस्तों, क्योंकि काम करना हमारा भाई लोग को थोड़ा सा टफ हो जाता है। तो इस तरह से ओपन हो चुका है, देख पा रहे हैं पूरा तरह से ये हमारा लूज हो चुका है। तो इसको पूरा तरह से ओपन कर लेंगे। और जो है ये नट जो हमारा लूज हो चुका है, इसको पूरा तरह से ओपन कर लेंगे और सारा कुछ लाइव बताएंगे, क्योंकि आप लोगों को समझ में आना चाहिए। हमारा नट जो है ओपन हो चुका है, यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इसमें एक वाशर होता है और ये हमारा रिसीट होता है। तो डायरेक्टली सारा एक साथ में निकाल देना है यहाँ पर, इस तरह से आराम के साथ ये निकल आएगा इस तरह से। तो ये हमारा निकल चुका है। और यहाँ निकालने के बाद जो इसको चेक करना है, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये दिख पा रहा होगा। और यहाँ पर निकालेंगे इसको हम, और वो भी चेक कराएंगे। हमारा मेन जो है यहीं से प्रॉब्लम आता है, तो इसको भी हम बाहर निकाल लेंगे यहाँ पर इस तरह से। इस बेल्ट को नीचे फंसा देना, इसको आराम के साथ बाहर ले लेंगे और सारा कुछ हम लाइव बताएंगे। यहाँ पर मेरे पास कूलर भी था, इसलिए मैं जुगाड़ कर, यहाँ पर देख पा रहे हैं वही साइज़ का है और हमारा इससे ओपन हो जाता है। तो हम आपको जुगाड़ बताएं, तो यहाँ पर जो है इसको निकाल लेते हैं और यहाँ पर सारा कुछ आपको लाइव बताएं। ये हमारा निकल चुका है और ये सारा हमारा रोलर है, इसको परख लेते हैं इस तरह से और इसको देखेंगे कहाँ तक डैमेज है। तो इस तरह से निकाल चुके हैं, यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये हमारा जो है रोलर यहाँ से कट चुका है पूरा तरह से। दिख पा रहा होगा आपको, यहाँ पर प्रॉपर तरह से आपको दिखाते हैं। यहाँ पर देख पा रहा होगा पूरा तरह से कट चुका है। और ये साइड दिखाएंगे, यहाँ पर ये भी कटा हुआ है, इधर भी पूरा तरह से कटा है और इधर भी कट चुका है। तो सारा रोलर जो है हमारा चेक करके बता दें, यहाँ पर पूरा तरह से कटा हुआ है, दिख पा रहा होगा। फिर ये साइड में देखेंगे पॉजिटिव प्लेट में जहाँ भी कटा है। तो दोस्तों ये कटने के कारण जो है लूज चलता है, तो हमारा बेल्ट जो है लूज चलने लगता है और इस तरह का प्रॉब्लम आता है। तो जितना भी है सारा रोलर हमारा कट चुका है, 6 रोलर रहता है, सारा का सारा कटा हुआ है। यहाँ पर दिखा दें, ये दिख पा रहा होगा, ये भी कटा हुआ है यहाँ पर और ऊपर तरह से यहाँ देख पा रहे होंगे आप इस जगह पे। तो दोस्तों 6 का 6 रोलर जो है इसका सारा डैमेज है। तो उसके साथ में हम इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर जो है इस प्लेट को भी चेक करना है आपको। तो यहाँ ये भी जो है कंडीशन हल्का जो है डैमेज हो चुका है, इसका कट चुका है। तो ये जो है हमारा कम कटा है, हल्का कटा हुआ है। दूसरा वाला हिस्सा जो है ये भी थोड़ा सा कट चुका है। तो दोस्तों ये जो है हमारा चल जाएगा। इसमें हम क्या करेंगे, रोलर को जो है नया डालेंगे। ये गियर रोलर जो है इसको नया डालना पड़ेगा, तब जाके हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो इस रोलर को हम नया लगा देते हैं। ये हमारा गियर रोलर दोस्तों, ये 395 रुपया कुछ रेट है इसका, ओरिजिनल रोलर है। तो यहाँ पर हम बता दें इसको पलटी करके, ये हमारा एक्टिवा में भी यही रोलर लगता है, यही साइज। तो ये हमारा जो है गियर रोलर है, देख पा रहे हो यहाँ पर नया वाला। तो सेम साइज़ होता है, यहाँ पर दिखाते हैं आपको। ये जो हमारा पुराना वाला निकाले हैं वो, और ये तो दोनों साइज़ जो है सेम है, दिख पा रहा होगा। तो प्रॉपर तरह से हमारा यही फिट हो जाता है, एक्टिवा 125 सीसी का। तो दोस्तों यहाँ पर जो हम क्या करेंगे, ये फिटिंग करने से पहले तो सबसे तरीका है दोस्तों, जब फिट करें गाड़ी के अंदर, तो सबसे रोलर फिट करने से पहले क्या क्या आपको करना है वो काम कर लें, तब जाके परफेक्ट तरह से ये हमारा काम करेगा। तो यहाँ पर जो है ये पूरा तरह से चिकना हो जाता है हमारा बेल्ट स्लिप मारने के कारण। जब रोलर कट जाता है तो हमारा बेल्ट लूज चलने लगता है, तो स्लिप मारता है पूरा तरह से। क्या चिकना हो गया, यहाँ पर दिखा दे, ये भी पूरा चिकना हो गया है। तो इसमें क्या करना है, इस तरह का जो है सरस पत्ता मारना है। पतला वाला सरस पत्ता है दोस्तों, गलती से आप इसको यूज ना करें, क्योंकि ये ख़राब हो जाएगा, फिर दिक्कत में आ जाएगी। तो इस तरह का मोटा जो हमारा सरस पत्ता है इसको यूज नहीं करना है, ये पतला वाला है, इसको यूज करेंगे। तो इसी तरह से जो है इसको स्क्रैच करेंगे हम। तो यहाँ पर बता दें इस तरह से एकदम बारीक बारीक स्क्रैच होता है। तो ये काम हम दोनों को कर लेते हैं। और ये देख पा रहे हैं पूरा तरह से स्क्रैच कर चुके हैं, यहाँ पर दिखा दें प्रॉपर तरह से, दिख पा रहा होगा। तो पतला वाला सरस पत्ता मारेंगे तब जाके प्रॉपर तरह से हो जाता है। तो दोस्तों ये करेंगे तो हमारा बेल्ट जो है इसमें फंसेगा नहीं, प्रॉपर तरह से जो है वो अपना जगह पे अंदर बाहर होगा। और ये चिकनापन हो जाता है तो बेल्ट पकड़ने लगता है, तो साउंड भी करता है। तो यहाँ पर सारा काम हो चुका है। तो हमारे बहुत मैकेनिक भाई लोग बोलते हैं ग्रीस लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, तो वो हम क्लियर कर देते हैं इसमें। तो इसमें जो है दोस्तों आप ग्रीस को लगा सकते हैं, नॉर्मल ग्रीस जैसे यहाँ पर हम लगाए हैं, देख पा रहे हैं प्रॉपर तरह से दिखा दें, थोड़ा थोड़ा दिख पा रहा होगा, सब खाँचे में हम लगाएं। और इसको हम क्या करेंगे, उंगली से इस तरह जो है सारे को मिला देंगे। तो हल्का नाम का देना पड़ता है, क्योंकि जो साउंड का इशू रहता है वो होता नहीं है इसके अंदर। तो जितना भी इस तरह से
6 खाँचा होता है, 6 का 6 में इस तरह से हम हल्का हल्का लगा देंगे। तो लगाने के बाद आपको दिखा दें, इसमें नाम का है ग्रीस, हल्का हल्का लगा हुआ। तो उसके बाद जो है गियर रोलर को इस तरह से हम डालेंगे। 6 का 6 रोलर है, 6 का 6 रोलर इस तरह से डाल देंगे। अब एक साइड करके डालना है इस तरह से, यहाँ पर दिखा दें इस तरह से। यहाँ पर जो है ये हमारा लास्ट वाला है, ये हो चुका है। तो ये हमारा परफेक्ट तरह से बैठ चुका है, यहाँ पर देख पा रहे हैं। और यहाँ पर प्रॉपर तरह से इसको भी साफ़ कर चुके हैं और इस तरह से इसको लगा लेंगे यहाँ पर। तो इस तरह से लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो इस तरह से लगा लेंगे और लगाने के बाद जो है यहाँ हिला के देखेंगे इस तरह से, तो ये हमारा परफेक्ट तरह से पकड़ में आ रहा है। अब दूसरा काम क्या करना है, यहाँ पर जो है इस तरह से हमारा मुकम्मल तरह से हो चुका है। तो ये है हमारा बूश, देख पा रहे होंगे। तो इस बूश के अंदर भी हल्का सा ग्रीस लगाना है, क्योंकि दोस्तों हीटिंग की वजह से हल्का फुल्का ग्रीस रहेगा नहीं तो ये पकड़ लेगा, और ग्रीस हल्का फुल्का रहता है तो काम करता है। तो क्या करना है, इसको जो है इस तरह से पलट के हम यहाँ पर रखेंगे और इस बूश को ये साइड से हम डालेंगे इसके अंदर। ये हमारा हो चुका है कंप्लीट तरह से। इसको नीचे की ओर से पकड़ेंगे वरना निकल जाएगा। यहाँ पर इस तरह से पकड़ना है और इसको आराम के साथ यहाँ लगा लेंगे। तो लगाने से पहले जो है दोस्तों यहाँ पर जो है इस बेल्ट को यहाँ पर नीचे कर देना है और इसको इस ब्रांड के साथ यहाँ लगाना है। तो यहाँ पर इस तरह से पीछे की ओर उंगली रखना है। तो उंगली जब तक नहीं छोड़ना है जब तक ये अंदर ना चलेगा। तो यहाँ पर इस तरह से इसको अंदर करना है धीरे धीरे। तो इस तरह से बूश को हम अटैच कर धकेलेंगे अंदर की ओर। यहाँ पर देख पा रहे हैं हमारा जो है बैठ चुका है यहाँ अंदर की ओर, और इस बेल्ट को जो है इसमें चढ़ा लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से चढ़ा देना है आपको आराम के साथ। ये चढ़ जाता है, नहीं चढ़ेगा तो इस तरह से दबाइएगा पुल्ली के ऊपर से यहाँ से इस तरह से, और यहाँ पर आराम के साथ ये यहाँ बैठ जाएगा। देख पा रहे हैं। तो ये हमारा हो चुका है और इसको भी हम जो है स्क्रैच कर चुके हैं। इसको इस तरह से आराम से बैठा लेंगे यहाँ पर। तो दोस्तों इसको बैठा लेते हैं और ये प्रॉपर तरह से रिसीट को लगा लेंगे। तो रिसीट को लगाने के लिए दोस्तों यहाँ पर जो है ये अंदर जाना मांगता है, नहीं तो क्या है अगर जगह पे नहीं बैठेगा तो दिक्कत में आ जाएगा, स्लिप होने का पूरा चांस रहता है। तो यहाँ पर और दबाएंगे और इसको इस तरह से बैठाएंगे यहाँ पर। तो ये खाँचा के ओर में जो है ये हमारा रिसीट बैठना चाहिए यहाँ पर, इसका जो दांत है। वरना क्या है अगर टाइट कीजिएगा तो दांत के ऊपर दांत पड़ेगा तो ये हमारा जो है डैमेज हो जाएगा। तो इस तरह से पहले रिसीट को यहाँ पर बैठा लेना है इस तरह से, और इस तरह से चेक करना है। ये घूमना नहीं चाहिए, फंस जाना चाहिए खाँचे को। तो इस तरह से हो चुका है। और यहाँ पर जो है ये 22 नंबर बोल्ट नट है जो है इसको टाइट कर लेते हैं। इस तरह से फंसा देना है यहाँ पर। तो इसको प्रॉपर तरह से टाइट कर लेते हैं, आगे का आपको बता दें। तो यहाँ पर जो इसको फुल टाइट हम कर चुके हैं। ये हमारा जो है 22 नंबर का नट टाइट हो चुका है। तो दोस्तों ये जो गियर रोलर हमारा कट जाता है, तो गियर रोलर कटने के 3-4 प्रॉब्लम पैदा हो जाता है दोस्तों, क्योंकि गाड़ी में जो है कौन कौन सा इशू पहले आता है वो हम बता दें इस वीडियो में। तो जब गियर रोलर ये कट जाता है तो सबसे पहला जो है गाड़ी को आप कभी भी उठाइएगा, खड़ा गाड़ी में जब उठाने के टाइम आगे जो है पूरा धड़ धड़ जो है पूरा केबिन आवाज़ करेगा। तो इस तरह से जो है इशू होता है। तो इस रोलर का ही होता है, ये कटने के बाद इस तरह का इशू आता है। तो ये लक्षण बताना चालू कर देता है, और ज़्यादा थोड़ा सा कट जाता है तो साउंड भी करने लगता है और पिकअप में भी इशू हो जाता है। तो ज़्यादा कटने के बाद चलाने से जो है प्लेट में भी दिक्कत आ जाता है, ये भी कटने का पूरा चांस रहता है। तो दोस्तों ये सही टाइम में चेंज करने के बाद सही हो जाता है। तो यहाँ पर हम लगा चुके हैं, बेल्ट भी हमारा पूरा तरह से टाइट है, देख पा रहे होंगे। तो इसको फिटिंग करने के बाद 2 आटा घुमाने के बाद ये टाइट हो जाता है। तो स्पाइनर को हम लगा लेते हैं और आपको साउंड सुनाएंगे हमारा परफेक्ट तरह से हुआ नहीं हुआ। तो स्पाइनर को जो है स्पाइनर को हम यहाँ पर लगा लेते हैं और जो बोल्ट है इसका सारा टाइट कर लेते हैं और आगे का आपको बता। और जो है मुकम्मल तरह से सारा बोल्ट को हम लगा चुके हैं, स्पाइनर को हम इसमें अटैच कर चुके हैं। डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे और आपको साउंड सुनाएंगे। तो यहाँ पर गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, चाबी को ऑन करेंगे इस जगह पे और सेल्फ को स्टार्ट मारेंगे। तो यहाँ पर स्टार्ट करेंगे इस तरह से, देख पा रहे हैं गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में है। इसका साउंड सुना दें आपको परफेक्ट तरह से, नया साउंड हो गया दोस्तों, कोई तरह का इशू नहीं है। सुन पा रहे हो क्या, ज़रा सा इसके अंदर जो है साउंड नहीं, सामने से सुना दे आपको। तो इस तरह का साउंड होना चाहिए हमारा इंजन का। तो दोस्तों इस तरह से जो है हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो इस तरह का प्रॉब्लम आ जाता है दोस्तों, यहाँ पर गाड़ी को ऑफ कर देते हैं। तो एक बार एक्सलेट करके बता दें साउंड कैसा है नहीं। ऊपर तरह से यहाँ पर पूरा नया साउंड हो गया। तो नया गाड़ी है दोस्तों। दूसरा बार दिखा दें गाड़ी टोटल कितना चला हुआ था। यहाँ पर गाड़ी को ऑफ कर देते। तो यहाँ पर बता दें ऑन करके गाड़ी कितना चला हुआ है यहाँ पर। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको 18,609, यहाँ पर साफ साफ दिख पा रहा होगा 18,600 चला हुआ है दोस्तों ये गाड़ी। और इतना चलने के बाद जो है हमारा गियर रोलर कट चुका था। ये जो हमारा प्रॉब्लम सोल्व हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से जो है टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो यहीं करते हैं एंड।